अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। जैसा कि आज हम ARY फार्म हाउस आ गए हैं और आज अब आपको बताते हैं कि यहाँ पे कितने जानवर आए हुए हैं। ये सब तकरीबन सेल के लिए हैं और ये कुर्बानी के जानवर हैं, तो आपको इनकी वीडियो दिखाते हैं। आप आके विज़िट कर सकते हैं और परचेस कर सकते हैं। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। देखिए ये हेवी बछड़े हैं, ये सब तकरीबन 5 मन 5.5 मन 6 मन, ये उससे ऊपर ही जाने वाले क्रॉस हैं। 6-6.5 मन के बच्चे हैं ये देखिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। आके आप आराम से ख़ुद विज़िट कर सकते हैं। प्राइस इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा कि कोई फ़ायदा नहीं है, आप खुद आके देखें, पसंद करें और प्राइस की बात करें। ये भी बहुत प्यारा है, ये देखें। एक ही चोलिस्तानी और ये मक्खी चीना कलर में है। ये सब पंजाब की ब्रीड है। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें ये ब्लैक में है, ये ब्लैक एंड वाइट। और ये भी हाइट इसकी अच्छी है। ये भी तकरीबन 5.5-6 मन का बच्चा है। ये देखें खूबसूरत बच्चा है। एक ये खड़ा हुआ है, ये देखें हाइट अच्छी है इसकी भी और बहुत खूबसूरत है। ये देखें अब ये बैठा हुआ है, चीते वाला कलर लग रहा है इसका। तो आपको दिखाते हैं, ये सारे हेवी जानवर हैं। ये ऑस्ट्रेलियन क्रॉस है, फ्रीजन क्रॉस कहते हैं इसको। और माशाल्लाह ये आया एक चोलिस्तानी ब्लैक टप्पो में है। ये देखें ये देखें इसकी लेंथ बहुत है। ये भी बहुत खूबसूरत है, हाइट भी अच्छी खासी है इसकी, 5 फुट हाइट होगी इसकी। एक ये भी बहुत खूबसूरत है। ये भी है, ये काफ़ी धूप आ गई है अब, जिसका डर था। ये देखें ये भी ऑस्ट्रेलियन क्रॉस है ये, और इसका प्रिंट बहुत प्यारा है। ये ऑस्ट्रेलियन और देसी। एक ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। देखिए ये भी हैवी है, तकरीबन 6.5 मन 7 मन का बच्चा है। ये देख सकते हैं, एक ही है माशाल्लाह। ये लाल बच्चा है, ये साहिवाली, प्योर साहिवाली है ये। इसको मैं आपको सही से दिखाता हूँ। और ये आगे वाला भी बहुत प्यारा है, तकरीबन 6.5-7 मन है ये। ये भी बहुत खूबसूरत है। हमारे भाई गए हैं तो हम हाइट का अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये ऑस्ट्रेलियन क्रॉस है, ये फ्रीजन। बाद में प्यार करें, इनको प्यार करें। अच्छा आगे आए, ये इसको देखें, ये देखें
इसको आप देखिए, इसके उसको आगे करें वाले को। हाँ समझ गया, शेखवान का माल है ये शेखवान का नहीं, मुल्तान का माल है ये।